Good morning, kids. Welcome to the second lesson of your FP Sources of Corporate Finance. And today we'll discuss about types of debentures. So, आइए शुरू करते हैं. The first type of it is secured debentures. Secured debentures. Secured debentures means a debenture which is secured. है ना? Company is having, we can say, a property. Company is having separate property to repay the loans of creditors. And our company is having separate property, yeah, we can say separate assets to repay the loan of creditors. And we can say company will not use, your company will not touch the amount of debenture holders. These type of debenture holders are known as secured debentures. Secured debentures क्या होते हैं बच्चों? जब company, we can say, जब company क्या करती है? Separate कोई एक property, we can say, रखती है और उसी property से अपने सारे loans को clear कर लेती है. इस time पे company को debentures को touch नहीं करना पड़ता है. जब उसे ये, we can say, जब creditors का repayment करना होगा, तब company इन पैसों को touch बिल्कुल नहीं करेगी. ऐसे debentures को बोल दिया जाता है बच्चों मेरा, secured debentures. आइए अगला टाइप देखते हैं इसी का, अनसिक्योर्ड डिबेंचर्स. ओके, नाउ दिस इज सेकंड टाइप ऑफ योर डिबेंचर व्हिच इज अनसिक्योर्ड डिबेंचर्स. अनसिक्योर्ड डिबेंचर्स मींस दीज डिबेंचर्स आर नॉट सिक्योर्ड एज वी कैन से company is using या company is touching the amount of debenture for repayment of loans of creditors. Sometimes what happen guys, ki if company is continuously suffering from losses, when company is continuously suffering from losses and company is shutting down, jab ek company continuously losses suffer kar rahi hai ya company jab band hone wali hai, उस टाइम पे उसे उसे सारे क्रेडिटर्स के पैसे तो देने ही देने हैं. उस टाइम पे कंपनी क्या करती है, समटाइम्स इन अगर उसके पास में कोई ज्यादा प्रॉपर्टी नहीं बची है, उस टाइम पे कंपनी कभी एक आधी मरतबा इन डिबेंचर्स के पैसों को टच अगर कर रही है, वो बन जाता है मेरा अनसिक्योर्ड डिबेंचर. मीन्स द प्रिंसिपल अमाउंट ऑफ डिबेंचर इज नॉट सिक्योर्ड इन दैट पर्टिकुलर कंपनी. दीज डिबेंचर्स आर नोन एज, और वी कैन से कॉल्ड एज, अनसिक्योर्ड डिबेंचर्स. But now, guys, this is about your unsecured debentures. But we can say now it is prohibited. But now, unsecured debentures are prohibited in India, according to, yeah, we can say, as per the Companies Act 2013. And now, the unsecured debentures are prohibited in India according to, yeah, as per Companies Act 2013 Companies Act jo 2013 hai bachcho, us act ke anusar unsecured debentures ab hamare isme banned hai, matlab ki ab nahi chalte hai wo. Aiye dekhte hai agla type hamare debentures ka, which is registered debenture. ओके, आइए देखते हैं कि रजिस्टर्ड डिबेंचर्स एक्चुअल में क्या होते हैं बच्चों. रजिस्टर्ड डिबेंचर्स आर दोज डिबेंचर्स ऑन व्हिच नेम ऑफ होल्डर इज रिकॉर्डेड. रजिस्टर्ड डिबेंचर्स आर डिबेंचर्स ऑन इट नेम ऑफ होल्डर, मींस नेम ऑफ डिबेंचर होल्डर इज रिकॉर्डेड. रजिस्टर्ड होल्डर एक ऐसे डिबेंचर होल्डर्स होते हैं बच्चों, या ऐसे डिबेंचर्स होते हैं जिनके ऊपर उसको होल्ड करने वाले का नाम लिखा होता है. अ कंपनी मेंटेन्स रजिस्टर ऑफ डिबेंचर एंड अ कंपनी मेंटेन्स, कंपनी क्या करती है बच्चों, एक रजिस्टर मेंटेन करती है. कंपनी इज मेंटेनिंग और कंपनी मेंटेन्स अ रजिस्टर ऑफ डिबेंचर. कंपनी एक डिबेंचर का रजिस्टर प्रिपेयर करती है या उस पर्टिकुलर रजिस्टर को मेंटेन करती है.
in which we can say the name, address, name, we can say address, and particulars of holding. And particulars of holding. Registered debentures वो होते हैं बच्चों जिनके ऊपर उनके holders का नाम record होता है, मतलब उन debentures जिन्होंने purchase किए हैं या जिन्होंने खरीदे हैं उनका नाम उसके ऊपर लिखा होता है या recorded होता है. और usually company क्या करती है, एक register बनाती है. We can say usually company is maintaining register of debenture. एक register maintain करती है debenture holders के लिए. Company is maintaining one register of debenture for debenture holders, or in it company is recording the name, the address and particulars of holdings. उसके अंदर company उस holder का नाम, उसका address और उसके particulars है ना, holdings के जो भी उसके terms and conditions या जो भी रहेंगे ये सारी चीजें उसमें record करके रखती है. And the transfer of registered debentures required execution of रेगुलर ट्रांसफर डीड. ये सारा सब कुछ रिकॉर्ड होता है उसे ही हम लोग बोल देते हैं रजिस्टर्ड डिबेंचर्स. रजिस्टर्ड डिबेंचर्स आर द डिबेंचर्स जिनका एक पर्टिकुलर कंपनी रजिस्टर मेंटेन करती है. रजिस्टर ऑफ डिबेंचर होल्डर का एक रजिस्टर प्रॉपरली मेंटेन किया जाता है. उस रजिस्टर के अंदर उन होल्डर्स का नाम, एड्रेस और उनके पूरे टर्म्स एंड कंडीशंस ऑफ होल्डिंग हर एक चीज रिकॉर्ड होती है, उसे ही हम लोग बोल देंगे बच्चों रजिस्टर्ड डिबेंचर्स. आइए देखते हैं नेक्स्ट वाला टाइप हमारे डिबेंचर होल्डर्स का. द नेक्स्ट टाइप इज बियरर डिबेंचर्स. द फोर्थ टाइप ऑफ इट इज बियरर डिबेंचर्स. नेम ऑफ होल्डर्स आर नॉट रिकॉर्डेड ऑन बियरर डिबेंचर्स. ओके, नेम्स आर नॉट रिकॉर्डेड. ओके, जैसे हमने देखा रजिस्टर्ड डिबेंचर्स में उनके नाम रिकॉर्ड होते हैं और बेयरर डिबेंचर्स के अंदर उन लोगों के नाम रिकॉर्डेड नहीं होते हैं. इन डिबेंचर होल्डर्स के नाम रिकॉर्ड नहीं होते. देयर नेम्स डू नॉट अपीयर ऑन द रजिस्टर्ड ऑफ डिबेंचर होल्डर्स. सच डिबेंचर्स आर ट्रांसफरेबल बाय मियर डिलीवरी. द पेमेंट ऑफ इंटरेस्ट इज मेड बाय मीन्स ऑफ कूपन्स अटैच्ड टू डिबेंचर सर्टिफिकेट. ओके, इन वी कैन से बियरर डिबेंचर्स का कोई भी रजिस्टर में नाम एनरोल नहीं किया होता है. और एट द इफ विल टॉक अबाउट द प्रोसेस ऑफ रीपेमेंट, तो इनकी रीपेमेंट कैसी होती है या वी कैन से पेमेंट ऑफ इंटरेस्ट इनको कैसे मिलता है. पेमेंट ऑफ इंटरेस्ट सम कूपन्स आर अटैच्ड. सब कूपन्स आर वी कैन से अटैच्ड. Now we are talking about the payment of interest for bearer debenture holders. Bearer debenture holders को बच्चों उनका payment कैसे मिलता है? तो उनका जो payment उन्हें मिलता है बच्चों, some coupons are attached to debenture certificate. Debenture certificate के साथ कुछ coupons add कर दिए जाते हैं या उसी में वी कैन से staple कर दिए जाते हैं और उसी के द्वारा उन्हें उनका interest payment का interest मिल जाता है. बेयरर डिबेंचर्स होते हैं जिनका नाम रजिस्टर में कोई भी रजिस्टर में रिकॉर्डेड नहीं होता है और उनको उनका रिटर्न या वी कैन से इंटरेस्ट का पेमेंट भी उनके डिबेंचर सर्टिफिकेट के साथ में स्टेपल या अटैच करके दिया जाता है, उन्हें हम लोग बोल देते हैं बच्चों बेयरर डिबेंचर. आइए देखते हैं अगला वाला टाइप क्या है मेरा डिबेंचर्स का. सो नेक्स्ट टाइप ऑफ डिबेंचर इज रिडीमेबल डिबेंचर. Okay, the next type of it is redeemable debentures. Redeemable debentures. Redeemable debentures are mostly redeemable, payable at the end of some fixed period. Payable at, we can say, fixed period. Okay, redeemable debentures are the debentures which is payable at the end of some fixed period. कि एक लमसम अमाउंट, लमसम पीरियड फिक्स्ड जो भी हमने किया होता है वो पीरियड के कंप्लीशन के बाद में इन लोगों को इनके वी कैन से जो भी
अमाउंट है वो पे कर दी जाती है. दिस इज नोन एज रिडीमेबल डिबेंचर. आइए देखते हैं अभी. एज मेंशन्ड ऑन द डिबेंचर सर्टिफिकेट विच इज ऑलरेडी मेंशन्ड इन देयर mentioned in their debenture certificate. As I told you that redeemable debentures are the debentures which is payable at the end of fixed period. एक particular fixed period के बाद में जिनका पैसा उन्हें return कर दिया जाता है या pay कर दिया जाता है. And the fixed time या we can say the fixed period is mentioned in their debenture certificate. और वही time या वही period उनके डिबेंचर सर्टिफिकेट में इजीली मेंशन किया जाता है. तो जिनको पैसे वी कैन से रिटर्न में मिल जाते हैं उन्हें हम लोग बोल देंगे बच्चों रिडीमेबल डिबेंचर. नाउ रीपेमेंट कैन बी मेड एट अ फिक्स्ड डेट एट द एंड ऑफ स्पेसिफिक पीरियड बाय इंस्टॉलमेंट ड्यूरिंग लाइफ टाइम ऑफ द कंपनी. एज आई टोल्ड यू दैट अमाउंट इज पेएबल आफ्टर फिक्स्ड पीरियड ऑफ टाइम बट इट्स एन इंस्टॉलमेंट. वो जो पैसा उन्हें पे किया जाता है बच्चों वो इंस्टॉलमेंट में पे किया जाता है ड्यूरिंग लाइफ टाइम ऑफ कंपनी. ड्यूरिंग लाइफ टाइम ऑफ कंपनी, कंपनी की जब तक की लाइफ है. फॉर एग्जाम्पल 10 ईयर्स, 20 ईयर्स, 50 ईयर्स एंड सो ऑन. रिडीमेबल डिबेंचर्स के जो भी पैसे बच्चों वो उनको एक फिक्स पीरियड के बाद में रिटर्न कर दिए जाते हैं जो पीरियड ऑलरेडी उनके डिबेंचर सर्टिफिकेट में मेंशनड होता है. और उनको ये पैसे इंस्टॉलमेंट्स में पे किए जाते हैं. वन स्ट्रोक नहीं दिया जाता है उनको किश्तों में या थोड़ा थोड़ा करके उनके पैसे दिए जाते हैं. और कंपनी की लाइफ टाइम में, अब कंपनी की लाइफ टाइम अगर 10 ईयर्स है तो 10 ईयर्स में थोड़ा थोड़ा करके दिया जाएगा. 20 ईयर्स है तो 20 ईयर्स में धीरे धीरे करके दिया जाएगा. बट इनको पैसे वन स्ट्रोक नहीं दिए जाते हैं, इंस्टॉलमेंट्स में ही पे किए जाते हैं. इन्हें हम लोग बोल देंगे बच्चों रिडीमेबल डिबेंचर. आइए देखते हैं हमारे अगले वाले जो कि है मेरे इररिडीमेबल डिबेंचर. ओके, द सिक्स्थ वन इज इररिडीमेबल डिबेंचर. नाउ लेट्स हैव अ लुक टुवर्ड कि व्हाट इज इररिडीमेबल डिबेंचर. These kind of debentures are not repayable during lifetime of your company. Irredeemable debentures are the debentures whose amount is not payable during lifetime of company. कंपनी की जितनी भी लाइफ रहेगी, फॉर एग्जाम्पल 10 ईयर्स, 20, 50 एंड सो ऑन, कंपनी की उतनी पूरी के पूरी लाइफ टाइम में इनके पैसे इन्हें कभी भी रीपे होके नहीं मिलेंगे या कभी भी इनके पैसे पे नहीं किए जाएंगे. ओके, दे आर रीपेएबल ओनली आफ्टर लिक्विडेशन ऑफ कंपनी एंड द सेम अमाउंट इज बीन पेड टू द वी कैन से डिबेंचर होल्डर एट द टाइम ऑफ liquidation. Okay, they are payable only after liquidation of company or when there is a breach of any condition or when some contingencies arises. ये shares के पैसे we can say, इस debentures के पैसे इन लोगों को कब मिलते हैं बच्चों? Company जब भी चल रही होती है या जब भी company मेरी started है उस time पे during lifetime of company तो ये पैसे मिलना नामुमकिन है, मतलब मिलेंगे ही नहीं. But जब कंपनी मेरी लिक्विडेट हो रही है, मेरी कंपनी जब बंद हो रही है या मेरी कंपनी का कोई कॉन्ट्रैक्ट ब्रीच हो गया है या मेरी कंपनी में कोई प्रॉब्लम अराइज हो गए हैं उस टाइम पे भी मैं क्या करूंगी, इन लोगों के पैसे इन्हें रिटर्न दे दूंगी. लेकिन जब तक मेरी कंपनी चल रही है तब तक मैं इनके पैसे रिटर्न नहीं दे सकती हूँ. ओके, ये हो गए मेरे इररिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर के ड्यूरिंग लाइफ टाइम ऑफ कंपनी द अमाउंट इज नॉट पेएबल. Move on to the seventh point of it, convertible debentures. Okay, agla hai bachcho mera convertible debentures. Convertible debentures having a right to convert them into equity shares. And a convertible debentures are the debentures which will easily converted into equity shares. But of course, after some period,
mentioned in your certificates. Okay, एक particular specific period के बाद में if they want, so they can convert their debentures into equity shares. वो अपने debentures को equity share में turn कर सकते हैं एक particular time के बाद में, अगर वो चाहे तो, है ना? As I told you that equity shareholders, they are owners and they are enjoying profits of the company, है ना? तो एक कन्वर्टेबल डिबेंचर्स क्या होते हैं बच्चों, कि वो कन्वर्टेबल डिबेंचर्स को जब पता चल जाता है कि कंपनी को बहुत ज्यादा प्रॉफिट होता है या कंपनी बहुत वीकेंड से अच्छी तरह से प्रॉफिट एंजॉय कर रही है, उस टाइम पे इन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स को राइट होता है या एक चॉइस होती है कि अपने डिबेंचर्स को इक्विटी शेयर्स में वो लोग कन्वर्ट कर सकते हैं. एंड द लास्ट पॉइंट ऑफ टुडेज सेशन इज नॉन कन्वर्टेबल. ओके, the last point of it is non-convertible debentures. Non-convertible debentures are a type of debentures which is not converted into equity shares. Debentures का एक ऐसा type बच्चों जो shareholders में convert हो ही नहीं सकता है, उन्हें हम लोग बोल देंगे non-convertible debentures. Okay, आज के लिए इतना ही. Thank you so much.